नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश कुमार आज आपके सामने एक अनुरोध लेकर उपस्थित हुआ हूँ। ड्रीम इंस्टीट्यूट फाजिल्का की तरफ से इसी 26 जनवरी 2024 को एक विशाल ब्लड डोनेशन कैंप और HLA टाइपिंग टेस्ट का आयोजन किया जा रहा है, जो कि विशाल मेगा मार्ट की ऊपर वाली मंजिल में किया जाएगा। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, इस ब्लड डोनेशन कैंप में भाग लें और HLA टाइपिंग टेस्ट करवाएं। आपके द्वारा दिया गया ब्लड रक्तदान किसी के जीवन में खुशियां ला सकता है, किसी को दोबारा से जिंदगी दे सकता है। तो आप इस ब्लड डोनेशन कैंप में रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए इस वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके भी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, या फिर 26 जनवरी 2024 को विशाल मेगा मार्ट की ऊपर वाली मंजिल में जाकर ब्लड डोनेशन में रजिस्ट्रेशन करवाकर ब्लड डोनेशन कर सकते हैं और HLA टाइपिंग टेस्ट करवा सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।